Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا وهو من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون صدق الله العلي العظيم. ایک اور بلند تر صلوات پڑھ لیں گزشتہ دو شبوں سے قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ نحل کی اسی آیت کریمہ کی روشنی میں حیات بعد الموت کے عنوان پر گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. گزشتہ شب گفتگو اس مرحلے تک پہنچی اور دو اصلیں، دو فکری بنیادیں میں نے آپ حضرات کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کی. ایک یہ کہ کوئی شے اگر وہ شے ہے تو پھر لا شے نہیں ہو سکتی. اگر وجود ہے تو وہ وجود عدم سے نہیں بدل سکتا، وہ وجود عدم نہیں بن سکتا، موجود معدوم نہیں ہو سکتا. یہ وہ اصل ہے جسے آپ سائنسی طور پر بھی اگر ثابت کرنا چاہیں تو ثابت کر سکتے ہیں. وہ پرانا جو اصول فزکس کی کتابوں میں پڑھایا جاتا ہے کہ میٹر اور انرجی ایک دوسرے سے تبدیل تو ہو سکتے ہیں مگر فنا نہیں ہو سکتے ہیں، نابود نہیں ہو سکتے. یہ اسی فلسفیانہ اصول کا سائنسی ترجمہ ہے. میٹر اور انرجی ایک دوسرے میں تو تبدیل ہو سکتے ہیں، میٹر کو انرجی میں تبدیل کیا جا سکتا ہے، انرجی کو میٹر میں تبدیل کیا جا سکتا ہے، لیکن فنا کر دیا جائے یہ ممکن نہیں ہے. یہی میں عرض کر رہا ہوں کہ ایک بار وجود اگر موجود ہو گیا تو پھر وہ معدوم نہیں ہو سکتا. اگر یہ اصل اچھی طرح سمجھ لی جائے تو مسئلہ معاد میں، مسئلہ آخرت میں بہت سے اشکالات جو علم کلام کی کتابوں میں ہیں وہ خود بخود ختم ہو جاتے ہیں.
علم کلام یعنی وہ علم جو اصول دین سے متعلق بحث کرتا ہے. علم کلام وہ علم ہے جس میں ثابت کرتے ہیں توحید کے حقائق, نبوت کے حقائق, آخرت کے حقائق ثابت کرتے ہیں, بیان کرتے ہیں دلائل کے ساتھ, براہین کے ساتھ, استدلال کے ساتھ. یعنی فطرت یہ جانتی ہے اور مانتی ہے کہ خدا ہے, مگر اگر کوئی شخص ایسا پیدا ہو جائے جو فطرت کی بات نہ سن پاتا ہو, فطرت کی عبارت نہ پڑھ پاتا ہو, تو پھر اس کو بتانا پڑتا ہے کہ خدا ہے اور خدا ایک ہے. یہ بتانے کے لیے جس علم کو ہم کام میں لاتے ہیں اس کا نام ہے علم کلام. اسی طرح فطرت یہ جانتی ہے اور مانتی ہے کہ وہ جو مبدع فیاض ہے, وہ جو حقیقت الحقائق ہے, وہ جو مبدع المبادی ہے, وہ جو اول ہے اور آخر ہے, وہ جو ظاہر ہے اور باطن ہے, وہ ہر ایک سے براہ راست گفتگو نہیں کرتا, مگر جب جس سے چاہے گفتگو کر بھی لیتا ہے. یہ بات کہاں ثابت ہوگی, کہاں ڈسکس ہوگی؟ یعنی حقیقت نبوت, حقیقت وحی, ضرورت وحی, ضرورت نبوت. اور پھر جب عمومی طور پہ یہ ثابت ہو جائے کہ نبوت کی ضرورت ہے, وحی ایک حقیقت ہے, وحی نازل ہوتی ہے, تو پھر دوسرا مرحلہ یہ ہوگا ثابت کرنے کے لیے کہ کس شخص پر وحی نازل ہوئی. کوئی بھی دعویٰ کر لے کہ میرے اوپر وحی آتی ہے, تسلیم کر لیں گے؟ ایسا ممکن نہیں ہے. تو پھر کیسے معلوم کیا جائے, کیسے ثابت کیا جائے کہ کون سچا ہے اپنے دعوے میں اور کون سچا نہیں ہے اپنے دعوے میں؟ یہ علم بھی, یہ مسئلہ بھی علم کلام میں زیر بحث آتا ہے, زیر غور لایا جاتا ہے. اسی طرح آخرت, آخرت ہے, واقعاً قیامت آئے گی. بہت سے حضرات کو یہ یقینی نہیں ہے کہ قیامت آئے گی. بعض جوان ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ دیکھیے خدا پر تو ہمیں یقین ہے, ہم یہ مانتے ہیں کہ ایک خالق ہے, یہ بھی مانتے ہیں کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی ہیں, ہم دین کو بھی مانتے ہیں, شریعت کو بھی مانتے ہیں, لیکن یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ آخرت بھی آئے گی, قیامت کا دن بھی آئے گا, یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. اب ان کو کیسے سمجھایا جائے کہ آخرت آئے گی, قیامت برپا ہوگی, ایک دن ہے قیامت کا جب سب محشور ہوں گے؟ یہ چیز بیان کرنے کا سلیقہ کون سا علم بتاتا ہے؟ علم کلام. اسے علم کلام بھی کہتے ہیں, علم اصول دین بھی کہتے ہیں, اور علم فقہ اکبر بھی کہتے ہیں. فقہ اصغر کیا ہے؟ احکام کا علم, حلال و حرام کا علم, نماز کے احکام, روزے کے احکام, حج کے احکام, عبادات سے لے کر معاملات تک, یہ سب احکام, یہ فقہ ہے, فقہ اصغر, جسے عموماً علم الفقہ کہتے ہیں. لیکن اصول دین کا جہاں علم ہے وہ فقہ اکبر ہے. تو فقہ اکبر میں یہ مسئلہ اپنی جگہ ہے کہ حیات بعد الموت, مر جانے کے بعد جو زندگی ہے, اسے کیسے ثابت کیا جائے, بیان کیسے کیا جائے, سمجھایا کیسے جائے. اور وہاں اشکالات وارد ہوتے ہیں, وارد کیے جاتے ہیں. خود
मुसलमान उलमा के दरमियान ये बहसें हैं। वो कहते हैं कि एक वजूद है, जब ये मादूम हो गया तो दोबारा कैसे ये मौजूद हो जाएगा, तो एक इश्काल वारिद करते हैं और उसको कहते हैं इआदे मादूम, यानी जो चीज़ मादूम हो गई उसका इआदा, दोबारा उसको कैसे मौजूद बनाया जाएगा, और उसमें मंतकी और फ़लसफियाना इश्कालात वारिद करते हैं, कहते हैं ये चीज़ मुमकिन नहीं है, जो चीज़ मादूम हो गई वो फिर मौजूद नहीं हो सकती। इस पर बड़ी बहसें हैं, सफ़ों के सफ़े लिखे गए हैं। इस पूरी बहस का जवाब कल का एक फ़िक्रा था। इआदे मादूम तो तब बहस छिड़ेगी जब मौजूद मादूम हो जाए। बिला सबब आप ज़हमत कर रहे हैं, इस क़दर मूशेगाफ़ी फरमा रहे हैं, इस क़दर ज़हन को थका रहे हैं कि मादूम का इआदा कैसे मुमकिन है, ये तो साबित करें कि मौजूद मादूम भी हुआ कि नहीं। हक सुबहानहु व तआला जिसे वजूद अता कर देता है वो फिर कभी मादूम नहीं होता, ना वो ख़ुद मादूम हो सकता है और न वो फ़याज़ अलल इतलाक किसी को मादूम करता है। ज़रूर एक ही हस्ती है जो मौजूद को मादूम कर सकती है, इससे हम इनकार नहीं कर सकते, जिसने वजूद बख्शा वही वजूद को सल्ब कर सकता है। ये एक दूसरी बहस है। यहाँ हुकमा और फ़लासफ़ा जो हैं दूसरी मुश्किल में मुब्तला हो जाएंगे, मैं उस मुश्किल को आज एड्रेस नहीं करूँगा। ये जो इस्लामी फ़लसफ़े का निसाब है ना, ये मामूली निसाब नहीं है, इसमें न जाने कितने मरहलों से गुफ्तगू गुज़रती है। तो ये एक अलग बहस है कि हक सुबहानहु व तआला अगर किसी को मादूम करना ही चाहे तो वो मादूम कर सकता है या नहीं। जवाब वाज़े, जवाब बिल्कुल वाज़े कि हक़ सुबहानहु व तआला अगर चाहे किसी को मादूम करना तो वो मादूम कर सकता है, लेकिन ये उससे मुतवक्क़ नहीं है, ये चीज़ उससे मुतवक्क़ नहीं है कि वो मादूम करे, इसलिए कि वो गनी अलल इतलाक़ है, वो गनी है, वो वजूद बांटता है, वो हयात बांटता है, वो नेमतें तकसीम करता है और उसके ख़जाने में नेमतें कभी कम नहीं होती। तो ये यकीन फरमा लें कि जो वजूद आपको मिला है और जो ज़िंदगी आपको मिली है, ये आपको मिल गई, अब ये वापस कोई लेने वाला नहीं है आपसे, ये आप पर मुनहसिर है कि आप इसकी कदर कितनी करते हैं, आप इसे संभाल कर रख पाते हैं या नहीं। और आपको जो नेमत मिली है वजूद की, खुद इस नेमत को आप कितना पहचानते हैं, किस कदर मारिफत है इसकी। आप सिर्फ अपने इस मादी और ज़ाहरी जिस्म को कुल वजूद समझते हैं, जो शीशे के आईने में नज़र आ जाता है आपका चेहरा, आप इसी को अपना चेहरा समझते हैं, ये आपका चेहरा नहीं है, ये आपको मिले हुए एक लिबास का चेहरा है। ये बदन तो एक लिबास है। मैं इस वक्त सर पे सियाह अमामा पहने हुए हूँ, ये भी सुन्नत रसूल है। सफ़ेद अमामा अगर पहन लूँ वो भी सुन्नत रसूल है। और एक मौका ऐसा होगा कि हो सकता है कि मैं गुलाबी रंग का अमामा पहन लूँ, वो भी सुन्नत रसूल है। मालूम है ना, हुजूर ने जब मक्का फ़तह किया था, फ़तह मक्का के मौके पर सियाह अमामा बांधकर मक्के में दाखिल हुए, और हुजूर के पास एक और अमामा था जिसका रंग बहुत ही खुशनुमा गुलाबी रंग था, और इस अमामे का एक ख़ास नाम था,
वो नाम था सहाब, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कि एक ख़ास सुन्नत ये थी, आपका तर्ज़ अमल ये था, तरीक़ेकार ये था कि आप अपनी हर चीज़ का एक नाम रख देते थे, हर शय का नाम रख देते थे, रिदा का नाम रख देते थे। दो तीन रिदाएँ थीं तो हर रिदा का नाम अलग अलग था, सवारियों के नाम अलग अलग रख दिए थे। आपके पास अगर दो अमामे थे तो दोनों के नाम अलग अलग थे। तो एक ख़ास अमामा था जो आपको बहुत पसंद था, बहुत अजीज़ था, उसका नाम आपने रखा था सहाब। सहाब के मानी बादल के भी हैं, अब्र। उस अमामे का नाम था सहाब, तवज्जो है। और बाज़ रिवायतों में यह है कि इस अमामे का रंग नहायत ही खुशनुमा गुलाबी रंग था, और ये अमामा हुजूर उस वक्त पहने हुए थे जब आप आखिरी हज से वापस आ रहे थे। जब वापस आ रहे थे उस वक्त ये अमामा आप ज़ेब सर फरमाए हुए थे, और जब एक ख़ास मकाम पे पहुँचे जहाँ जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, और उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह, अल्लाह सुभान व तआला का इरशाद है कि अब बस यहीं ठहर जाइए और अकेले ना ठहरिएगा, सबको रोकिए, जो आगे बढ़ गए हैं उन्हें वापस बुलाइए, जो पीछे हैं उनका इंतज़ार कीजिए, जब सब जमा हो जाएं तो फिर आप यहाँ एक मजलिस पढ़िए, एक सलावात पढ़ दीजिए मुहम्मद। यहाँ पर आप एक खुतबा इरशाद फरमाइए और अल्लाह का वो पैगाम पहुँचा दीजिए जो आप पर नाजिल हो चुका है। अब वो पैगाम पहुंचा दीजिए जो नाजिल हो चुका है, अजब अंदाज है, जो आप पर नाजिल कर दिया गया है वो पहुंचा दीजिए। मैं कसम देकर कुरान की तमाम मुसलमानों से पूछता हूं, कभी ऐसा हुआ कि कोई पैगाम आया और हुजूर ने ना पहुंचाया हो? कोई पैगाम ऐसा, यानी कोई आयत आई हो उसमें कोई हुक्म नाजिल हुआ हो, चाहे वो एतिकाद से मुतालिक हो और चाहे वो हकायक़ ईमान से मुतालिक हो या अरकान अमल से मुतालिक हो, इबादात से मुतालिक हो या मुआमलात से मुतालिक हो, कोई हुक्म आया हो और हुजूर ने ना पहुंचाया हो ना सुनाया हो, असल मुतसव्वर नहीं है ये बात। इसके मानी है कि जितने पैगाम जिब्राइल अलैहिस्सलाम लेकर आए वो सब हुजूर फौरन सुना देते थे। अब कौन सा ऐसा पैगाम था जो जिब्राइल ख़ुद कह रहे हैं कि जो आप पर नाजिल तो किया जा चुका है, अब वो आप सुना दीजिए? और फरमा रहे हैं आप जस्तजू कीजिए पूरे कुरान में कि वो कौन सा पैगाम है। भाई एक आयत दूसरी आयत की तफसीर करती है ना, अल कुरानो युफस्सिरु बअज़ुहु बअज़ा, ये एक उसूल है। कुरान की एक आयत दूसरी आयत की तफसीर करती है, कुरान का एक मकाम दूसरे मकाम की वजाहत करता है। तो कुरान मजीद में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से पढ़ना शुरू करते हैं और वन्नास तक चले जाते हैं। कौन सा ऐसा मकाम है जहाँ कोई बात कही गई है और वो हुजूर ने ना पहुंचाई हो? गौर फरमा रहे हैं, है ना सवाल?
जाकर तहकीक की जगह तहकीक की बात है, जस्तजू की बात है, कौन सा ऐसा पैगाम है जो आया हो और हुजूर ने, चाहे कैसे ही नामुसाइद हालात रहे हों। यानी ख़ुद तौहीद का पैगाम और अपनी नबूवत का ऐलान उस मक्के में जहाँ अल्लाह के घर में बुतों ने कब्ज़ा किया हुआ था, उस मक्के में जहाँ अल्लाह के घर में खाने काबा में बुतों का कब्ज़ा था, वहाँ वहदानियत का ऐलान और नबूवत का ऐलान कुछ आसान था, मगर क्या हुजूर ने नहीं किया? किया। अब ये किस हुक्म की तरफ इशारा है? खतरनाक तरीन हालात में हुजूर ने जो जो हुक्म दिया गया वो सब अमल भी किया, पहुंचाया भी। लेकिन यहाँ पर आने के बाद अब बात आ गई तो बात बढ़ती चली जा रही, वरना ये तो बस बतौर मिसाल अर्ज कर रहा था मैं कि या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, ऐ रसूल पहुँचा दीजिए, तबलीग कर दीजिए, पहुँचा दीजिए वो हुक्म, वो बात जो आप पर नाजिल की जा चुकी है। अब कुरान मजीद में सिर्फ एक मकाम है जहाँ इस माँ से मिलता जुलता एक माँ मौजूद है, या अय्युहर रसूल बल्लिग, क्या बल्लिग, माँ, मीम अलिफ माँ, ये दो हर्फ का एक कलिमा है। कभी कभी दो हर्फ का एक कलिमा क्या क़यामत का कलिमा होता है कि इसकी तशरीह और तफसीर में सैकड़ों सफ़े लिखे जाएं तब भी हक अदा ना हो। ये कुरान है, कोई और किताब थोड़ी है, ये तो दो हर्फ ही कलिमा है। कुरान में तो एक हर्फ का कलिमा भी ऐसा मौजूद है कि जिसकी तफसीर लिखने बैठी है तो कभी मुकम्मल नहीं होगी और ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ से कुरान शुरू होता है वहीं पहला हर्फ। बाए बिस्मिल्लाह, ये बे एक हर्फ नहीं है, एक मुकम्मल कलिमा है। जो अरबी दां हजरात हैं, अरबी ग्रामर जानते हैं, वो समझते हैं ये एक हर्फ नहीं है उस माना में जैसे हरूफ तहज्जी के हरूफ होते हैं। हरूफ तहज्जी है ना, अल्फ़ाबेट जिसे कहते हैं, ए बी सी। अंग्रेज़ी में भी इसकी मिसाल मिल सकती है। जब आप अल्फ़ाबेट पढ़ाएंगे बच्चों को तो वो ए एक लेटर है, लेकिन अगर आप कहिए दिस इज़ अ बुक तो यहाँ ए एक लेटर नहीं है, एक मुस्तकिल वर्ड है। लेटर नहीं है, ये एक लफ्ज़ है जो मानी रखता है। इसी तरह अरबी में कभी कभी एक हर्फ हर्फ नहीं शुमार होता, एक पूरा कलिमा शुमार होता है, एक लफ्ज़ है, जुमले का एक जुज़्व है। अगर वो जुज़्व हटा दिया जाए तो जुमला बेमानी हो जाता है। तो एक हर्फ भी अरबी ज़बान में कुरान मजीद का ऐसा है कि अगर तफसीर लिखें तो सैकड़ों सफ़े लिखते चले जाएँ और सिलसिला ख़त्म हो। ये तो दो हर्फ का कलिमा है, वो बे एक हर्फ है, और ये माँ मीम अलिफ दो हर्फ का कलिमा है। अब ऐसे ही दूसरा कोई माँ तलाश कीजिए कुरान मजीद में, एक माँ को दूसरी माँ से तफसीर करने की कोशिश कीजिए तो आपको मिल जाएगा। कहाँ मिलेगा? जब मेराज पैगंबर का तस्करा होगा, सूरह मुबारक नजम والنجم اذا هوا ما ضل صاحبكم وما غوا। अब ये बात आगे जब बढ़ेगी तो एक मंजिल वो आएगी कि فاوحى الى عبده ما اوحى, और उस मंजिल قاب قوسين और ادنى पर रब अकबर ने अपने عبد की तरफ वही की जो चाहा वही की। अवहा इला अब्द ही माँ अवहा, वहाँ भी माँ कहकर पैगाम को राज में रखा गया। खुदा की कसम पूरे कुरान मजीद में इस राज को खोलने वाली ये कलीद आई, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, ऐ रसूल पहुंचा दीजिए अब जो आप पर नाजिल किया जा चुका है।
میں دست ادب جوڑ کے ایک بات عرض کیے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتا. اللہ کا ہر حکم اہم ہے، ہر حقیقت جو وحی کے پیرائے میں نازل کی گئی اہمیت رکھتی ہے، اس میں کسی شک اور شبہ کی بات نہیں ہے. اور معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسرار بھی بہت ہیں. کسی ایک بات کو ہم نہیں کہہ سکتے کہ بس یہی ہے راز معراج، اسرار معراج بہت ہیں، معراج کے اندر چھپی ہوئی باتیں بہت ہیں. مگر ان باتوں ایک بات ضرور ہے کہ دوسرے تمام احکامات میں اور اس حکم ولایت میں یہ فرق ضرور ہے، ہر حکم جبرائیل کے ذریعے سے پیغمبر پر اسی زمین پر نازل کیا گیا. یہ حکم وہ تھا کہ پیغمبر کو معراج پر بلا کر حکم سنا. یہ بات تو بالکل سامنے کی ہے نا، ہر حکم جبرائیل علیہ السلام یہیں لے کر آ گئے، آئے اور حضور نے پہنچا دیا. کوئی بات تو تھی جو وہاں ہوئی، ہوئی یا نہیں ہوئی؟ بلایا تو تھا نا. یہ ممکن ہے کہ بلایا ہو اور بغیر بات کیے واپس کر دیا ہو. بات تو ہوئی، خود اس نے اعلان فرمایا کہ میں نے بات کی، مگر بات ایسی تھی کہ اس وقت بھی جو بات کی اسے صیغہ راز میں رکھا. فاوحا الی رب الی عبدہ ما اوحا، جو وحی کرنی تھی وہ وحی کی. اشارے میں کہہ دیا. یہ ما میم الف ما یہاں بھی موجود ہے، ما اوحا، اور وہی ما میم الف ما یہاں بھی موجود ہے. یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، جو آپ کے رب کی طرف سے آپ پر نازل کی جا چکی ہے بات، اب وہ تبلیغ کر دیں. عجب منزل ہے. بحث کچھ اور تھی لیکن مثال میں یہ بات آ گئی تو میں نے گزارش کر دی. یہ جو موقع ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مقام غدیر خم پر ٹھہر کر، آج جب اس قدر اہتمام سے بات تھی تو پہنچایا بھی اہتمام سے. خدا کی قسم، آج بھی اگر آپ میدان غدیر میں چلے جائیں، یہ روایت میں اپنے برادر بزرگ جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید ذوالقدر رضوی صاحب، پروردگار ان کا سایہ شفقت سلامت رکھے، ان کی روایت سے نقل کر رہا ہوں. ماشاءاللہ انہوں نے اس وقت اجازہ روایت حاصل کیا تھا جب ان کی عمر صرف 19 برس تھی. اس وقت سب سے پہلے انہوں نے حوزہ علمیہ نجف اشرف میں حضرت علامہ آیت اللہ سید احمد مستنبط سے اجازہ حاصل کیا تھا، اجازہ روایت. اس وقت سے ان کا اشتغال علم حدیث میں ہے، حدیث و رجال میں. ابھی اس مرتبہ وہ حج پہ تشریف لے گئے تو وہاں ایک شخص ملا انہیں اور اس نے کہا، آپ کو معلوم ہے کہ ہر جگہ آپ کو جانے کی اجازت دی جاتی ہے مگر غدیر میں جانے کی اجازت نہیں دی جاتی. اس کا سبب معلوم ہے؟ عجیب و غریب سبب ہے. بہرحال جس نے بھی کہا میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، کہا سبب ایک بڑا یہ ہے کہ آج بھی اگر غدیر میں جائیں تو آج بھی وہ آواز گونجتی ہوئی سنائی دیتی ہے، من کنت مولا فہذا علی مولا.
بہرحال اس مقام کے جغرافیائی خصوصیات، اس مقام کے تاریخی خصوصیات، اس مقام کے تکوینی خصوصیات، ہر چیز اہمیت رکھتی ہے نا. رب کے حکم سے رکے حق پیغمبر خاتم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کیوں وہاں کیوں رکے؟ مسئلہ ہے. منا میں کیوں نہیں سنا دیا؟ عرفات میں کیوں نہیں سنا دیا؟ صحن حرم میں کیوں نہیں سنا دیا؟ خانہ کعبہ کے دروازے کے سامنے کھڑے ہو کے کیوں نہیں سنا دیا؟ مقام ابراہیم پر جلوہ فرما ہو کے کیوں نہیں سنا دیا؟ اس مقام پہ کیوں سنایا؟ اب صرف میں سوالات قائم کر کے آگے بڑھ رہا ہوں تاکہ کچھ اس موضوع پر بھی عرض کر سکوں جو چل رہا ہے گزشتہ دو شبوں سے. بہرحال اس میں اسرار ہیں، حکمتیں ہیں، رموز ہیں. اس مقام پر حضور جو عمامہ پہنے ہوئے تھے، وہ عمامہ گلابی تھا، یا اس عمامے کا نام صحاب تھا. حضور نے وہ عمامہ حضرت علی علیہ السلام کے سر مبارک پر باندھا. اور علی کا ہاتھ ہاتھ میں لے کر کہا، من کنت مولا فہذا علی مولا. یہ آپ سنتے رہتے ہیں، وجد کرتے رہتے ہیں، آپ کی روح وجد کرتی رہتی ہے، اور یہ وجد علامت کمال ایمان ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس کے بعد سے حضرت خود، اب وہ عمامہ تو بخش دیا نا، تو اب روایت میں یہ ہے کہ جب جناب امیر علیہ السلام کبھی بھی وہ عمامہ پہن کے آتے تھے تو حضور خوش ہو کے کہتے، دیکھو علی صحاب میں آ رہے ہیں. خوش ہو کے فرماتے، دیکھو علی صحاب میں آ رہے ہیں. اس روایت کا پس منظر یہ ہے، اب لوگوں نے یہ کہا کہ دیکھیے یہ قوم دیوانہ ہے اور یہ کہتی ہے کہ علی صحاب میں آتے ہیں، یعنی علی بادلوں میں آتے ہیں. بادلوں میں یہ سکت تھوڑی ہے کہ علی کا بار اٹھا سکے. علی کا بار اگر کوئی اٹھا سکتا ہے تو دوش ختم نبوت ہے. صلوات پڑھیں محمد والے. ایک بلندتر صلوات پڑھ دیں. ان بادلوں میں، اس ابر میں یہ سکت ہے کہ علی کا بار اٹھا لیں. علی کا بار دوش ختم نبوت پہ بلند ہو سکتا ہے. یہ روایت اس پس منظر میں کہ اس عمامے کا نام صحاب تھا، اور جب وہ عمامہ زیب سر فرما کر تشریف لاتے تھے تو خود حضور خوش ہوتے تھے. دیکھیں نا، یہ بزرگوارانہ شان بھی ہے. حضرت نے عطا کیا تھا، اور یہ معمولی عطا تو نہیں تھی، سر مبارک پیغمبر کا عمامہ جس کے سر پہ آ جائے اگر کچھ زبان سے نہ کہتے تب بھی وصایت ثابت تھی. اگر دل روشن ہو، اگر دل روشن ہو، اگر ذہن صاف ہو، طبیعتیں پاک ہوں، طینت پاکیزہ ہو، نیتیں شفاف ہوں، اللہ کا خوف ہو، رسول کی معرفت ہو، انسانیت کی قدریں زندہ ہوں، تو حضور کی نسبت سے یہ ایک سند کافی ہے. جانشینی، خلافت، وصایت، امامت، حضور اپنے سر سے اتار کر کسی کے سر پہ امامہ رکھ دیں، کافی ہے. یہ بڑی سند ہے، جبکہ علی وہ ہے کہ اس کے سر پہ ایک مرتبہ نہیں امامہ رکھا ہے.
तारीख से पूछो खैबर में अमामा रखा था या नहीं। खैबर, खैबर तो गदीर से पहले है ना। गदीर की रिवायत अगर कमजोर है तो खैबर की रिवायत को क्या कहेंगे। बस फर्क यह है कि एक बार जंग के मौके पर अमामा रखा, एक बार बज़्म में अमामा रखा। यानी कह दिया जंग हो तो अली मेरा जानशीन है, बज़्म हो तो अली मेरा जानशीन। रज़्म हो तो अली जानशीन है, बज़्म हो तो अली जानशीन है, जंग हो तो अली जानशीन है, सुलह हो तो अली जानशीन है। अली जानशीन मुस्तफ़ा है। बाज़ रिवायतों में उसी अमामे का नाम सहाब है जो आपने खैबर में अता किया था। चाहे उस अमामे का नाम सहाब हो और चाहे इस अमामे का नाम सहाब हो, हज़रत का एक अमामा जिसका नाम सहाब था वो हज़रत ने अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को अता किया और अपने हाथ से उनके सरे मुबारक पे बांधा। आप ज़रा अंदाज़ा कीजिए, अक्सर अखबारात में आता होगा आज इस मदरसे में मसलन दौरे हदीस शरीफ ख़त्म हो रहा है और वहाँ पर जो हज़रत शेखुल हदीस हैं वो फाजिल तलबा के सर पे दस्तार बंदी करेंगे। तो कोशिश ये होती है कि पूरे मुल्क में जो सबसे बुज़ुर्ग आलिम हो उसके हाथों से दस्तार बंदी की जाए और लोग फ़ख्र में कहते हैं कि मेरे सर पर फ़लाँ मुहद्दिस ने, फ़लाँ शेखुल हदीस ने, फ़लाँ पीर तरीक़त ने, फ़लाँ नूरानी और रूहानी बुज़ुर्गवार ने दस्तार बंदी की थी। ये बताओ तारीख में कोई और नाम है जिसके सर पे मुस्तफ़ा ने दस्तार बंदी। कोई और नाम जिसके सर पे हुजूर ने दस्तार बंदी की हो। बहरहाल ये तो सब दरमियान में मिसाल में बातें आ गई। तो अब बहरहाल मिसाल ऐसा कर रहा था कि मैं अगर आज स्याह अमामा बांधे हुए हूँ, आईने में देखूँगा तो अमामा स्याह नज़र आएगा। अगर मैं हुजूर की सुन्नत पे अमल करते हुए 18 ईद गदीर की महफिल में गुलाबी अमामा पहन के आऊँ, और मेरा बहुत जी चाहता है कि मैं जब गदीर की महफिल पढूं तो मेरे सर पर उसी रंग का अमामा हो, तो अगर आऊं और आईना सामने रखा जाए तो गुलाबी नज़र आएगा, है ना। लिबास जैसा होगा, आईने में वो लिबास नज़र आएगा। मादी आईने में, शीशे के आईने में, फौलाद के आईने में, चाहे वो आईना सिकंदरी हो या कोई और आईना हो, आईने में जो चेहरा नज़र आता है वो आपके जिस्म का चेहरा नज़र आता है, आपके इस लिबास का चेहरा नज़र आता है। आपका असल वजूद इस आपके जिस्म तक महदूद नहीं है, आपकी हयात लिबास तक महदूद नहीं है। आप जिस तरह लिबास तब्दील करते हैं लेकिन ज़िंदगी नहीं बदलती, ज़िंदगी बरकरार रहती है। सिर्फ ये है कि कभी कभी ज़िंदगी की कैफियत का इजहार करने के लिए लिबास तब्दील किया जाता है। तो ये मादी जिस्म, ये लिबास है आपका।
असल जिंदगी और असल शख्सियत आपकी, आपका वजूद बहैसियत इंसान, आपकी हस्ती बहैसियत इंसान, आपकी हकीकत बहैसियत इंसान, आपकी माहियत बहैसियत इंसान, आपकी हयात बहैसियत इंसान, ये इस जिस्म से वाबस्ता नहीं है। तो आईने में इस जिस्म को देख कर ना समझें कि आपका वजूद बस यही है, इसलिए आप ये समझें कि ये जिस्म से रूह का ताल्लुक ख़त्म हो गया तो अब ज़िंदगी ख़त्म हो गई, नहीं, उतना ही कहें जितनी हकीकत हो, ये कहने की मश्क कीजिए, ये बहुत बड़ी मुश्किल है, जितनी हकीकत हो उतनी ही कही जाए। हकीकत यह है कि रूह का जिस्म से ताल्लुक ख़त्म हो गया, बस इतना ही कहिए, जिस्म से रूह का ताल्लुक ख़त्म हो गया तो अब इस दुनिया में ये जिस्म मुर्दा हो गया, ये जिस्म मुर्दा हो गया, रूह नहीं मरी, रूह वो शय नहीं है जो मर जाए, रूह ऐन हयात है। फिर वही बात आएगी, मुमकिन नहीं है कि हयात मौत बन जाए, मुमकिन नहीं है कि नूर जुल्मत बन जाए, मुमकिन नहीं है कि वजूद आदम बन जाए, मुमकिन नहीं है कि हयात मौत बन जाए, रूह ऐन हयात है, इसलिए रूह कभी नहीं मरेगी, जिस्म मरेगा। और इस जिस्म के मर जाने से यह हक नहीं है किसी को कि ऐलान कर दे कि फलां शख्स मर गया। ये जो हम कहते हैं ना, ये हमारी जबान की मजबूरी है, ये इस जमानो मकान के हिसार में जो हम रहते हैं, ये हमारे बाज़ मुहावरात की मजबूरी है, ये हमारी जबान की मजबूरी है। ये भी पुराना जुमला, इसी मिंबर से इसी सहन में कहा था 6B मॉडल टाउन में जनाब बद्र हैदर साहब के मवद्दत कदे पर, और वो ये था कि ज़बान की मजबूरियाँ कहाँ कहाँ हमें मजबूर करती हैं। ये भी ज़बान की मजबूरी ही तो है जो हम मोहम्मद को बशर कहते हैं। सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले। ये ज़बान की मजबूरी है कि हम मोहम्मद को बशर कहते हैं, ज़बान की मजबूरी है, वरना हकीकत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। वो हकीकत है जो लफ्ज़ों में बयान नहीं हो सकती, लफ्ज़ों में बयान नहीं हो सकती, हकीकत मुस्तफ़ाविया, हकीकत मुहम्मदिया, मकाम ख़त्म नबूवत मुमकिन नहीं है कि लफ्ज़ों में अदा हो जाए। हमें समझाने के लिए लफ्ज़ें इस्तेमाल की गईं और हुजूर को बशर कहा गया। अब ये जो हम मौत का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, कहते हैं फ़लाँ साहब मर गए, ये ज़ेब नहीं देता। एक लफ्ज़ दुरुस्त है, बिल्कुल सही इस्तेमाल होता है, इंतकाल कर गए। इंतकाल यानी एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होना, या इरतिहाल या रहलत यानी एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल हो गए, ये ताबीरें दुरुस्त हैं। लेकिन मर गए, फना हो गए, ख़त्म हो गए, ये ताबीरें कतान दुरुस्त नहीं है, किसी इंसान के लिए दुरुस्त नहीं है, मोमिन के लिए तो मुमकिन ही नहीं है कि कहा जाए। इसीलिए मोमिन के लिए दूसरा कलिमा कहा सिखाया है पैगंबर ने, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने सिखाई है ये बात, फरमाया है कि देखो आम लोगों को अगर तुम कहते हो कि मर गए तो कह लिया करो, मगर मन मात अला हुब आल मोहम्मद मात शहीदा, जो मोहब्बत आल मोहम्मद पर दुनिया से गुजर जाए वो शहीद होता। वो औरत हो या मर्द हो, मन आमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्था, जो भी अमल सालेह बजा लाए चाहे मर्द हो या औरत,
وَهُوَ مُؤْمِنٌ اور وہ مؤمن ہو فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً تو ہم بتحقیق اسے حیات عطا کرتے ہیں حیات طیبہ یہ حیات طیبہ ہی کا ترجمہ شہادت ہے اسی حیات طیبہ کی دوسری تعبیر ہے شہادت یعنی جو عمل صالح بجا لائے اور وہ صاحب ایمان بھی ہو پھر ہم اس کی زندگی کو ایک مستعار زندگی قرار نہیں دیتے بلکہ ہم اسے حیات جاوید عطا کر دیتے ہیں ہم اسے شہید بنا دیتے ہیں شہید اب یہ یاد رکھیے کہ لفظ شہید بھی بعض حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ لفظ شہید بھی صرف ایک طرح کا تکلف میں کہا جانے والا لفظ ہے ایسا نہیں ہے یعنی جیسے اعزازن کسی کو کہہ دیتے ہیں مجھے اپنی ہی دی ہوئی مثال یاد آ رہی ہے بہت پہلے شاید 20-25 برس پہلے یہ مثال دی تھی پھر آج دہرا رہا ہوں کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے کوئی گھر پہ آ جائے مہمان تو اگر بے تکلف مہمان ہے دوست ہے برابر کا ہے اپنے سے چھوٹا ہے تو کہتے ہیں بھائی آؤ کھاؤ تم بھی کھاؤ ہم بھی کھا رہے ہیں کھاؤ بسم اللہ شروع ہو جاؤ جیسے بھی کہہ لیں اگر کوئی بزرگ ہے تو کہتے ہیں تناول فرمائیے عمل ایک ہے کھانا عمل ایک ہے حقیقت عمل حقیقت فعل ایک ہے کھانا اب آپ چاہیے آئیے کھائیے اور چاہے کہہ دیجئے کہ آئیے تناول فرمائیے چاہے آپ فرمائیے کہ آئیے نوش فرمائیے چاہے آپ کہہ دیجئے کہ نوش جان فرمائیے ہے نا اور مختلف تعبیریں بھی ممکن ہیں یہ صورتحال نہیں ہے کہ فعل ایک ہو اور اسے کہہ دیا گیا ہو یہ موت ہی ہے جسے ہم شہادت کہہ رہے ہیں اور فرما رہے ہیں حقیقت فعل ایک نہیں ہے کہ ہم موت کو شہادت کہہ رہے ہیں موت وہ ہے جو چکھ کے نفس گزر جاتا ہے شہادت وہ مرتبہ ہے جو حق ہمیشہ کے لیے عطا کرتا ہے فرق ہے موت میں پھر موت ہے کیا بات آج مکمل ہو نہیں پائے گی بات آج مکمل ہو نہیں پائے گی حیات و موت کی بحث ہے گزشتہ دو شبوں سے جاری ہے مگر ابھی بہت کچھ مقام باقی ہے موت زندگی کے مقابل میں کوئی شے نہیں ہے موت زندگی کی اداؤں میں سے ایک ادا ہے زندگی کی اداؤں میں سے ایک ادا ہے موت اور کچھ نہیں موت زندگی کے مقابل میں کچھ ہے ہی نہیں اس لیے کہ زندگی کے مقابل میں کچھ ہے ہی نہیں وجود کے مقابل میں کوئی شے ہے ہی نہیں زندگی کے مقابل میں کوئی شے ہے ہی نہیں یہ سب حکیمانہ بحثیں ہیں یہ فلسفیانہ بحثیں ہیں یہ خطیبانہ بات نہیں ہے یہ واہ واہ سبحان اللہ کے لیے نہیں عرض کر رہا ہوں یہ اپنے اذہان عالیہ میں محفوظ کر لیں اور زندگی بسر کریں اس یقین کے ساتھ کہ ہمیں کبھی بھی نابود نہیں ہونا ہے ہمیں کبھی فنا نہیں ہونا ہے ہم پیدا کیے گئے ہیں بقا کے لیے دیکھیے اب یہ دو کیفیتوں میں فرق کیا ہے یہ ایک چیز ہوتی ہے تھیوری نظریہ نظریے کے طور پہ جب کوئی چیز اختیار کی جاتی ہے تو اس کا اثر عمل میں بہرحال ظاہر ہوتا ہے اگر کسی جگہ آپ کو ٹھہرایا جائے اور معلوم ہو کہ بس رات بھر کا قیام ہے صبح ہمیں کہیں اور جانا ہے تو آپ اس مکان کی تزئین میں کوئی محنت نہیں کریں گے جیسا ہے ہمیں تو رات گزارنی ہے اور صبح کہیں اور جانا ہے اور اگر آپ کو یہ بتا دیا جائے کہ یہاں آپ کو کچھ دن رہنا ہے
तो अब अगर आपको रहना है तो आप उसको अपने लायक बनाएंगे, अगर वहाँ कुछ कसाफत है तो उसे साफ़ करेंगे, पाक करेंगे, नज़ाफ़त और नफासत का सबूत देंगे, है ना। यही आसार मुरतब होते हैं अगर आपको ये बता दिया जाए कि आपको तो फना होना है बिलाखर, तो फिर ज़िंदगी बसर करने में दिल लगेगा। और अगर ये बताया जाए कि आपको फना नहीं होना है, हमेशा रहना है, बका के लिए पैदा किए गए हैं, फना के लिए नहीं, अब आपकी ज़िंदगी का अंदाज बदल जाएगा। इस्लाम ने, कुरान ने, खतीब कुरान खातमुन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बल्कि तमाम अंबिया ने जो आखिरत का अकीदा और हयात बादल मौत का अकीदा पेश किया है, इस हकीकत से रोशनास किया, इसीलिए कि ज़िंदगी बसर करो तो ज़िंदगी को अताए इलाही और नेमत इलाहिया और फैज़ान इलाही समझकर इसकी कदरदानी करो, वो नक्श हयात बनाओ जो किसी के मिटाए न मिट सके। ये यकीन रखो कि तुम्हें हमेशा हमेशा रहना है, फना नहीं हो जाना है। तमाम अंबिया ने यह पैगाम दिया, मगर जिस अंदाज से यह पैगाम मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया, वो अंदाज ही कुछ और है। और बार हयात बाद अल मौत को ही आशना करने के लिए, इस हकीकत को जहनों में रासिख करने के लिए अम्बिया अलैहिमुस्सलात वसलाम के हाथों पर अल्लाह ने मोजज़े ज़ाहिर किए। फिर पलट कर उसी मिसाल की तरफ आता हूँ, हज़रत इब्राहीम, हज़रत इब्राहीम अलैहि वअला नबीयिनस्सलात वसलाम, मुकालिमा कुरान मजीद में मौजूद है कि ख़ुद जनाब इब्राहीम ने हक़ सुबहानहु व तआला से सवाल किया, रब्बे अरेनी कैफा तुहयिल मौता, परवरदिगार तू मुझे दिखा दे, तू मुझे दिखा दे कि किस तरीके से मर जाने वालों को जिंदा करता है। जो लोग मौत की नींद सो जाते हैं उन्हें तू जिंदा कैसे करता है, मुझे दिखा दे। इसके जवाब में वो मुअज्जज़ा ज़ाहिर हुआ कि इब्राहीम सवाल क्या हुआ, अवलम तो उमेन, क्या तुम ईमान नहीं रखते। जवाब क्या था, बला ईमान रखता हूँ, वलाकिन लियत्मइन्न कल्बी, मगर ये सवाल इसलिए कर रहा हूँ ताकि मेरा दिल मुतमइन हो जाए। दस्ते अदब जोड़ के अर्ज़ कर रहा हूँ, जो हजरात बार बार कहते हैं कि नबी खातिम को दूसरे नबी खातम को दूसरे तमाम अंबिया से अफजल ना कहा करें, ये भी एक तहरीक है। आले मोहम्मद की फजीलत क्या बर्दाश्त करेंगे वो जिन्हें मोहम्मद की फजीलत बर्दाश्त नहीं आए। बार बार कहते हैं मुहम्मद उन रसूलुल्लाह को आदम से, नूह से, इब्राहीम से, मूसा और ईसा से अफजल न कहिए, सब बराबर हैं। हमें ये बताइए कि वो कैसे एक दूसरे से बराबर हो सकते हैं। एक तरफ इब्राहीम हैं जो चाहते हैं कि परवरदिगार कोई ऐसी निशानी दिखा दे कि मेरा दिल मुतमईन हो जाए, एक तरफ वो मुस्तफ़ा हैं जिनका शागिर्द ये कहता है, जिनकी आगोश में पलने वाला ये कहता है, लो कुशिफल गता लमज़दत तो यकीना, अगर हिजाबात बरतरफ हो जाए तो मेरे यकीन में कोई इजाफा होने वाला नहीं। Oh,
बहरहाल तो गुफ्तगु ये थी कि ये जो मुअज्जज़ा ज़ाहिर हुआ, ये ख़ुद मुअज्जज़ा ज़ाहिर कब हुआ, क्यों हुआ, किसके लिए हुआ? ये इसलिए मुअज्जज़ा ज़ाहिर हुआ ताकि हयात बादल मौत, मरने के बाद की ज़िंदगी समझ में आ जाए। गौर फरमा रहे आप, है तो ज़रा मुश्किल, अगर मुश्किल ना होती तो जनाब इब्राहीम जैसा नबी। मुश्किल है, दकीक है मसला, मुश्किल तो है, ईमान रखने के बावजूद और वो भी किसका ईमान, नबी, सिर्फ नबी नहीं, बुत शिकन नबी, रसूल, सिर्फ रसूल नहीं, खलील हक रसूल, और सिर्फ रसूल नहीं, सिर्फ खलील हक नहीं, वो जिन्हें किसी न किसी मंजिल पर तमाम इंसानों के लिए इमाम बनाया गया। वो सवाल कर रहे हैं, रब्बे अरनी कैफा तुहयिल मौता, परवरदिगार मुझे दिखा दे कैसे मुर्दों को जिंदा करता है। तो ये मुश्किल तो है, लेकिन ये हकीकत है कि हयात बादल मौत अपनी जगह हकीकत है। ये मुअज्जज़ा और ये मकाम सिर्फ ये समझाने के लिए है कि असल रूह तो अपनी जगह है, लेकिन ताल्लुक जो बदन से टूट जाता है, ये ताल्लुक टूटने के बाद और ज़्यादा कवी हो जाता है। बस अब ज़रा एक हाथ से दिल और एक हाथ से दिमाग दोनों संभाल के बैठिएगा। एक सलावात पढ़िए मोहम्मद वाले, मसला फ़लसफ़े मौत व हयात का है, हरचंद के पूरा वक्त गुजर चुका है, मगर मसला फ़लसफ़े मौत व हयात का है। कल एक जुमला अदा हो गया था ज़बान से, इस दुनिया में आसार हयात ज़ाहिर होते हैं ताल्लुक से, उस दुनिया में आसार हयात ज़ाहिर होते हैं तजर्रुद से। ये हकीकत क्या, ताल्लुक व तजर्रुद का मुअम्मा क्या है? सूरह मुबारक अलक में भी, वहाँ भी फ़लसफ़े ताल्लुक पे गौर किया जा सकता है, और वैसे भी ताल्लुक दो चीज़ों का ताल्लुक, एक का दूसरे से मुतअल्लिक होना और एक अम्र का दूसरे अम्र पर मुअल्लक होना, एक अम्र का दूसरे अम्र के साथ मशरूत होना। अब देखिए कई बहसें गुज़श्ता दो दिन की जहन में ताज़ा रहें, ताल्लुक का लफ्ज़ ज़बान पर आ रहा है और अम्र का लफ्ज़ भी ज़बान पर आ रहा है, एक अम्र का दूसरे अम्र पर मुअल्लक होना, एक अम्र का दूसरे अम्र से मुतअल्लिक होना, एक अम्र का दूसरे अम्र के लिए मुतअल्लक होना, मुतअल्लिक, मुतअल्लक, मुअल्लक और अम्र, ये सब अल्फाज हैं ना मुश्किल। देखिए आप कहेंगे हम आते हैं आसान मजलिस सुनने के लिए और यहाँ मुश्किलात नहीं, हम आते हैं मुश्किल मजलिस सुनाने के लिए। ये हकायक दीन के हकायक भी हैं, ये हकायक हयाती हकायक भी हैं, वजूदी हकायक भी हैं। इस दुनिया में, इस कायनात में, ज़मान व मकान के हिसार में आसार ज़िंदगी ज़ाहिर ही होते हैं ताल्लुक से, क्योंकि रूह यहाँ देखी नहीं जा सकती। रूह के अंदर क्या सिफ़तें हैं नज़र नहीं आ सकती, इसकी मैं एक मिसाल दूं। कोई भी जवान यहाँ मौजूद हो, ये जनाब गर्देजी साहब तशरीफ़ फरमाएं, जनाब मौलाना अतहर ज़ैदी साहब तशरीफ़ फरमाएं, ये इसी तरह बुत बने बैठे रहें, खामोश, ना हंसें, ना मुस्कुराएं, ना रोएं, ना बोलें, बैठे रहें, क्या पता चलेगा कि ये पढ़े लिखे भी हैं,
और ये किसी कॉलेज में प्रोफेसर भी हैं, पढ़ाते भी हैं, और ये बहुत अच्छे खतीब भी हैं, कुछ पता चलेगा? पता नहीं चलेगा। ये जानने के लिए कि ये पढ़े लिखे हैं, जब इनका रिश्ता, इनका ताल्लुक कलम से पैदा होगा, इनके हाथ में कलम दे दिया जाए और ये देखा जाए कि ये कलम का इस्तेमाल जानते हैं या नहीं, तो जब इनका रिश्ता कलम से कायम होगा तो पता चलेगा कि ये लिखना भी जानते हैं। जब इनका ताल्लुक लौह से कायम होगा तो पता चलेगा पढ़ना भी जानते हैं। जब इनका ताल्लुक मेंबर से कायम होगा तो मालूम होगा ये खिताबत भी जानते हैं। मुतअल्लिक अशिया जो हैं उससे इनका ताल्लुक कायम होता चला जाएगा और इनकी एक एक सलाहियत जाहिर होती चली जाएगी। बग़ैर इस ताल्लुक के सलाहियत जाहिर नहीं हो सकती। ये एक बच्चों के समझने समझाने के लिए मिसाल है, वरना ये मिसाल नाकाफ़ी है, काफ़ी मिसाल नहीं है। जितने भी औसाफ़ हैं, जितने भी एट्रीब्यूट्स हैं, जितनी भी सिफतें हैं, रूह है इंसानी में या नफ्स है इंसानी में, ये जाहिर नहीं हो सकती जब तक के किसी शय से ताल्लुक कायम ना हो। बतौर ख़ास इस कायनात में ताल्लुक कायम होगा तो वो आसार जाहिर होंगे, वरना वो आसार जाहिर नहीं हो सकते। लेकिन उस दुनिया में आसार जाहिर ही होते हैं तजर्रुद के बाद। तजर्रुद किसे कहते हैं? ताल्लुक के टूट जाने को। रूह में कितनी सलाहियत देखने की है, जब इस रूह का, इस नफ्स का इन आंखों से ताल्लुक टूट जाए तब पता चलेगा। रूह में नुत्क की कितनी सिफत है। रूह ने इंसानी वाकयान नफ्स नातिका है, वाकयान इसमें जौहर नातिकियत मौजूद है। ये तब वाज़े होगा कि जब जबान साकिन रहे और रूह बोलती रहे। नफ्स में देखने की सलाहियत, जब आंखों से नफ्स का रिश्ता ताल्लुक टूट जाए यानी तजर्रुद हासिल हो, तो अंदाजा होगा कि रूह में विजन कितना है, बीनाई कितनी है, बीनिश कितनी है। तवज्जो है? जबान से ताल्लुक रूह का टूट जाए, ताल्लुक तजर्रुद से बदल जाए, तो फिर जौहर नातिकियत की शनाख्त होगी। सुनने की सलाहियत नफ्स में है या नहीं? जब ये सुनने की सलाहियत कानों से ताल्लुक रूह का, नफ्स का टूट जाए, तजर्रुद हासिल हो जाए, कान अपनी जगह है, नफ्स का ताल्लुक कानों से ख़त्म हो जाए, ताल्लुक तजर्रुद से बदल जाए यानी बेताल्लुकी हो जाए, चाहे वो किसी भी दर्जे में हो, तो फिर पता चलेगा कि नफ्स में सुनने की सलाहियत कितनी है। गौर फरमा रहे हैं आप? वाज़े है ये मिसाल। अब आखिरत में हम देखेंगे बग़ैर आँखों के, आंखें बंद होंगी, आंखें होंगी नहीं, ये आंखें नहीं होंगी, ये तो इस जिस्म के साथ पैवंद खाक हो जाएंगी, मगर नफ्स में देखने की सलाहियत होगी, सुनने की सलाहियत होगी, बोलने की सलाहियत होगी। ये चीज इस दुनिया में रहते हुए उस दुनिया की जिंदगी की कैफियत समझ में नहीं आ सकती थी अगर परवरदिगार ख्वाब की हैसियत से एक आयत खल्क ना कर देता। ख्वाब जो आप देखते हैं, क्यों देखते हैं? फिर वही सवाल करूंगा, किस साइंटिस्ट की ईजाद है ख्वाब? किस लैब में तैयार किए गए ख्वाब? किस इंस्ट्रूमेंट के जरिए इंजेक्ट किए गए ख्वाब? आपके जहनों में ये इम्प्लांट किए गए किस तरीके से ख्वाब? नहीं, ख्वाब आपके अंदर दाखिल नहीं किए गए। ख्वाब आयत हक है, ख्वाब निशानी है परवरदिगार की, और ख्वाब सिर्फ इसलिए है ताकि ये वाजह कर दे कि रूह जब तजर्रुद की कैफियत में होती है,
नफ्स का ताल्लुक जब जिस्म से टूट जाता है तो फिर भी ये नफ्स देखने के काबिल भी होता है, बोलने के काबिल भी होता है, सुनने के काबिल भी होता है, तसर्रुफ के काबिल भी होता है। अब यहाँ पर एक रिवायत अर्ज़ कर रहा हूँ, इसीलिए हमारे मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम से एक रिवायत वारिद हुई है कि जनाब इब्राहीम से पहले कोई ख्वाब नहीं देखता था। अल्लाह ने लुत्फ फरमाया इंसानों पर कि जनाब इब्राहीम के बाद से, इब्राहीम ने ख्वाब देखा और इब्राहीम के बाद हर इंसान ख्वाब देखता है, शायद इसीलिए कि इब्राहीम ने पूछा था रब्बे अरेनी कैफ़ तुहयिल मौता, परवरदिगार मुझे दिखा दे कि मुर्दों को जिंदा कैसे करता है। परवरदिगार ने इब्राहीम को तो एक ख़ास तरीके से दिखाया मगर फिर कहा कि हम हर इंसान को दिखा देते हैं ऐसे मुर्दों को जिंदा करते हैं। और हमारे बात कहां कहां से गुजर रही है। अब अगर ये रिवायत कहीं नजर से गुजरे तो इसे समझने की कोशिश कीजिएगा कि हाँ, आदम ख्वाब नहीं देखते थे, ये जनाब इब्राहीम हैं जिन्होंने ख्वाब देखा और उसके बाद से सब ख्वाब देखने लगे। ये आयत इलाहिया है, अल्लाह सुबहानहु व तआला की तरफ से इस तरह से एक हुज्जत तमाम होती है। जब तुम सो जाते हो तो नींद और मौत में फ़र्क क्या है? कोई फ़र्क है? कोई फ़र्क नहीं है, कोई फ़र्क नहीं। कुरान मजीद की रोशनी में भी कोई बड़ा फ़र्क नहीं है। जब तुम सो जाते हो तो बेदार कैसे होते हो? बस जैसे तुम सोने के बाद बेदार होते हो ऐसे ही मरने के बाद जला दिए जाओगे। और नफ्स की कैफियत अगर जानना चाहते हो कि मरने के बाद नफ्स किस तरह होता है तो यही सोच लो कि सोने के बाद नफ्स किस तरह होता है। तुम्हारा जिस्म एक जगह पड़ा होता है बिस्तर पर और रूह कहाँ कहाँ जाती है। अगर जिस्म के ज़रिए से जाना चाहो तो सवारी की ज़रूरत होगी, ड्राइवर की ज़रूरत होगी, रहनुमा की ज़रूरत होगी, वीज़े की ज़रूरत होगी, पासपोर्ट की ज़रूरत होगी, मालूम हुआ सो रहे हैं 6B मॉडल टाउन में और ख्वाब देख के उठे कि हम तो न्यूयॉर्क में थे अपने भतीजे के यहाँ, हैं बग़ैर हवाई जहाज़ के और बग़ैर वीज़े के और बग़ैर पासपोर्ट के जनाब न्यूयॉर्क हो आए। कोई झूठलाता है आपको? कोई कहता है कि झूठ है? आप खुद अपने आप को झूठलाते हैं। ये क्या है? ये एक निशानी है अल्लाह की, ये एक निशानी है अल्लाह की कि जब नफ्स जिस्म से रिश्ता नफ्स तोड़ लेता है तो फिर नफ्स नामहदूद सलाहियतों का हामिल हो जाता है। जिस्म के साथ न्यूयॉर्क जाना चाहोगे तो बगैर सवारी के नहीं जा सकते, और अगर जिस्म से नफ्स का रिश्ता ताल्लुक अगर तजर्रुद से बदल जाए, अब समझ लो ताल्लुक तजर्रुद, ताल्लुक अगर तजर्रुद से बदल जाए तो फिर क्या कैफियत होगी? जिस्म कहीं भी रहे, नफ्स जहां चाहेगा वहां तक जा सकता है। ये एक निशानी और कितनी हकीकतों को समझा देती है। ये एक निशानी और कितनी हकीकतों को समझा देती है। हयात बादल मौत को समझने में ख्वाब मदद करते हैं, रूह के तजर्रुद को समझने में ख्वाब मदद करते हैं, नफ्स के तजर्रुद को समझने में ख्वाब मदद करते हैं, नफ्स के तजर्रुद के बाद वुसअते कार को समझने में ख्वाब मदद करते हैं, और एक चीज़ और समझा देते हैं कि अगर नफ्स जिस्म से गैर मुतअल्लिक हो जाए तो उसका इख्तियार बढ़ जाता है, जहाँ तक जाए चाहे चला जाए, जहाँ तक चाहे
चला जाए। इसलिए याद रखिएगा, एक बहुत पुराना जुमला है मेरा, बहुत पुराना जुमला है, 30 बरस पुराना जुमला है, और वो मैंने अर्ज किया था कि मौत जिसे आप समझते हैं, जिसे आप मौत समझते हैं, वो दरअसल मौत नहीं है, बल्कि वो एक मोमिन की रूहानी मेराज है, जिसे आप मौत समझते हैं वो फना नहीं है, नाबूदी नहीं है, वो मोमिन की रूहानी मेराज है। इसलिए कि जिस्म यहीं रह जाता है और रूह जो है वो परवाज करती हुई मलाए आला तक पहुंचती है बेइज़्निल्लाह। और इसी से, इसी के बाद मैंने ये जुमला किया था, अर्ज किया था कि जो मुसलमान ये समझते हैं कि रसूलुल्लाह को सिर्फ रूहानी मेराज हुई थी, जिस्म मुबारक मेराज में नहीं गया था, गोया वो रसूल की मेराज के कायल नहीं, रसूल की वफात के कायल हैं। इसलिए कि रूह और जिस्म की जुदाई का नाम मौत है, मेराज नहीं। मेराज नाम फिर किसका है? मौत और मेराज में क्या फर्क है? मौत में नफ्स को वो तजर्रुद हासिल होता है कि नफ्स जहां चाहे चला जाए जिस्म को छोड़कर। मेराज में वो तजर्रुद हासिल होता है कि नफ्स जहां चाहे जाए जिस्म को लेकर साथ साथ। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। पहले जो बहस अर्ज की थी उसमें और अब जो बहस अर्ज की है उसमें एक फर्क है। अब ये क्लास तो है नहीं कि पूछूं क्या फर्क है, खुद ही बता देता हूँ। सलावात पढ़िए मुहम्मद। जुमले मालूम होता है कि पहले भी यही कही थी बात, नहीं मुकर्रर अर्ज़ नहीं है। पहले जो बहस अर्ज़ की थी और इस वक्त जो बहस अर्ज़ की है उसमें फ़र्क है। क्या फ़र्क है? वो फ़र्क ये है कि पहले मैंने अव्वलन तजर्रुद और ताल्लुक का फ़र्क वाज़ह नहीं किया था। दूसरी बहस ये कि तजर्रुद के भी मरातिब हैं, तजर्रुद के भी मरातिब हैं, तजर्रुद के भी मरातिब हैं। एक मरतबे तजर्रुद ये है कि नफ्स बदन से बेताल्लुक हो गया और नफ्स जहाँ चाहे जाए बदन वहीं पड़ा रहेगा, ये भी तजर्रुद है, मगर अदना दर्जे का तजर्रुद है। ये तजर्रुद की इब्तदाई मंजिल है। बाज़ हुकमा इसी तजर्रुद को कहते हैं तजर्रुद ख्याली, आलम ख्याल का तजर्रुद, ये इस्तिलाह है, हिकमत की इस्तिलाह है। और नफ्स इंसानी उस तजर्रुद की मंजिल तक भी जा सकता है जिसे कहते हैं माफोक तजर्रुद, ये भी इस्तिलाह है इरफान की। जो माफोक तजर्रुद की मंजिल पर हो, जो माफोक तजर्रुद की मंजिल तक पहुंच जाए सैर व सुलूक के ज़रिए से और अल्ताफ इलाही के अलाहिया के ज़रिए से, तो अब मरातिब समझिएगा। एक तजर्रुद क्या है, अदना दर्जा तजर्रुद का क्या है कि ख़ुद नफ्स से बेताल्लुक हो गए, जिस जिस्म से ताल्लुक था उस बदन से, उस जिस्म से बेताल्लुक हो गए, तो नफ्स जहाँ चाहे चला जाए जिस्म वहीं रहेगा और इसका कोई इनकार नहीं कर सकता। कोई इस्तिलाह में फ़र्क कर ले, बहस कर ले, ला मुशाहता फिल इस्तिलाह, टर्मिनोलॉजी में झगड़ने की ज़रूरत नहीं है, लफ्ज़ को बुत बनाने की ज़रूरत नहीं है, लफ्ज़ को बुत बनाने की ज़रूरत नहीं है। टर्मिनोलॉजीज में, डिफिनीशंस में और एक्सप्रेशंस में, ताबीरों में, लफ्ज़ों में, इबारतों में, इसमें उलझने की ज़रूरत नहीं है। ये हकीकत है कि नहीं कि आपका जिस्म बिस्तर पे रहता है और नफ्स आपका, ख्याल आपका बग़ैर पासपोर्ट और बग़ैर हवाई जहाज़ के न्यूयॉर्क तक होके
वापस आ जाता है। ये सब, इससे कोई इनकार नहीं। आखिर ये ज़िंदगी के मज़ाहिर में से एक मज़हर तो है। साइंस पर ये फरीज़ा, ये वजीफ़ा, ये तकलीफ़ साइंसी आयद नहीं होती कि वो इस मज़हर की जस्तजू करे। हमारे ऊपर तकलीफ़ शरी क्या है वो हम समझते हैं, आप पे तकलीफ़ साइंसी क्या है? वाज़े है, आप हर चीज़ की जस्तजू करते हैं, ज़िंदगी की हर अदा, ज़िंदगी के शुऊनात, ज़िंदगी के मज़ाहिर, ज़िंदगी के कवायफ, हर चीज़ आखिर आप तहकीक करते नहीं करते हैं? रंग, बू, मज़ा, हर चीज़, नफ्सियाती कैफियतें, इसको भी लैब में जाकर तहलील करते हैं, तज़िया करते हैं। इल्म नफ्सियात की अपनी लैब होती है, लेबोरेटरीज़ होती हैं, तो हर चीज़ आप जस्तजू करते हैं। ये भी तो ज़िंदगी का एक मज़हर है ना, कि जिस्म यहाँ है और नफ्स या ख्याल दुनिया भर का सफ़र करके वापस आ गया, और जिस्म और सुनी उसने बातें, देखी उसने हकीकतें, चखा और मज़ा तक याद है, जुमले याद हैं, और उस वक्त भी जबकि जिस्म सो रहा था जो गुफ्तगू हुई वो बड़ी माकूल गुफ्तगू हुई, गैर मरबूत गुफ्तगू नहीं हुई। आखिर ये ज़िंदगी का एक मज़हर है, ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ फिनोमिनन्स में से एक फिनोमिना है, एक फिनोमिनन है, अच्छा अगर ये है तो फिर इसकी जस्तजू होनी चाहिए साइंसी एतबार से, आप करें या ना करें। हमें जो इल्म अता किया गया उसमें कहा गया ये बिल्कुल इब्तदाई दर्जा तजर्रुद का है, ये पहली मंजिल है। दूसरी मंजिल क्या है? दूसरी मंजिल ये है कि नफ्स को तजर्रुद का ये मर्तबा हासिल हो जाए कि जहां नफ्स जाए वहां साथ में जिस्म को लेकर जाए। आपने देखा हो या ना देखा हो, हमारे यहां ये मसला रोशन है। पहली मंजिल में तय्युल अर्ज के मौजजात हैं हमारे सामने, यानी नफ्स अगर कवी हो तो इंसान कदम उठाता है और चंद कदमों में फासले तय हो जाते हैं। पहले ज़मीनी फासले तय होते हैं, और अगर नफ्स कवी हो तो फिर फ़जाई फासले तय होते हैं। ये बयान यहाँ इसी मेंबर पे मेराज के सिलसिले में हो चुका है। अब एक दूसरी तीसरी बात अर्ज़ कर रहा हूँ, जिसे तजर्रुद के आलम में और क़ुव्वत नसीब हो, ये नफ्स का तजर्रुद है कि वो अपने जिस्म के अलावा दूसरे जिस्म को भी जिस तरह चाहे तसर्रुफ़ करे, यानी एक नफ्स से मुतमइन्ना, एक मुजर्रद, एक इंसान कामिल, एक मर्तबे खातमियत पर फायज खड़ा हो, पाँव के नीचे कोहे अबू कुबैस हो और उंगली से इशारा करे और चांद दो टुकड़े हो जाए। और फरमा रहे आप, शक ना करें, शक ना करें, पहले नफ्स की हकीकत को तो समझें, समझें तो सही कि इस नफ्स में माफ़ो के तजर्रुद होता चला जाएगा तो नफ्स में क्या कैफियतें पैदा होंगी। और अगर सामने दरख्त हो और दरख्त से कहे कि इधर आ जाओ, तो दरख्त अगरचे चलता नहीं, उसके कदम नहीं हैं, उसकी जड़ें होती हैं जो एक जगह साबित रहने ही के लिए होती हैं, लेकिन वो दरख्त चलता हुआ आ जाएगा नफ्स मुतमइन्ना के करीब, नफ्स मुजर्रद के करीब। अगर पत्थर को उठा ले तो उसकी माहियत तब्दील हो जाएगी। ये सब किसके तसर्रुफात हैं? ये नफ्स मुजर्रद के तसर्रुफात हैं। और याद रखिएगा एक जुमला, जब इस दुनिया में रहते हुए जहां आसार ज़िंदगी ताल्लुक ही से ज़ाहिर होते हैं, वहां अगर साहिब तजर्रुद आसार दिखा सकता है, तो जहां आसार ज़िंदगी का इन्हिसार ही तजर्रुद पर है,
वहां उसकी जिंदगी की क्या कैफियत होगी। सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले में। बस अजब दकीक बहस थी, मुश्किल तरीन बहस थी जो चंद लफ्ज़ों में अर्ज़ करने की कोशिश की है। अब बकिया इंशाल्लाह फिर आइंदा गुफ्तगुओं में। अभी असल बहस रह गई कि ये मौत अगर है ज़िंदगी की अदाओं में से एक अदा तो कैसी दिलावेज अदा है। इस पर मैं कई मजलिसें अर्ज़ कर चुका हूँ जिसका उन्वान ही था जमालियात मौत। जमालियात मौत, मौत एक हसीन हकीकत है। मौत का हुस्न, मौत का जमाल और उसके जमालियाती आसार, इस पर किसी ने गुफ्तगू शायद नहीं की है, मगर इस फ़कीर ने गुफ्तगू की है। हरचंद के वो गुफ्तगू भी अभी नामुकम्मल है, लेकिन बड़ी हद तक कराची में जनाब नजमुल हसन जाफरी साहब के मोहब्बत कदे पर उनके अज़ा खाने में ये बहसें गुजारिश कर चुका हूँ कि मौत के जमालियाती आसार कितने हैं। अब ताकत नहीं है कि मैं अर्ज़ कर सकूँ, ये बहस चाहती है। असल जमालियात का पहले तसव्वुर हो, जमालियात किसे कहते हैं, फिर जमालियात का ताल्लुक मौत से कैसे कायम है, मौत की क्या जमालियात हैं, ये गुजारिश करने के लिए एक मुफस्सल मजलिस दरकार है, मगर अब ताकत नहीं रह गई। एक जुमला अर्ज़ करूँगा, अगर जमालियात मौत को देखना हो कि किसने किस तरीके से मौत के जमाल को देखा है और मौत के जमालियाती आसार को बयान किया है, तो भी कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं। दो तीन फ़िक्रे हवाले में काफ़ी हैं। सबसे पहले तो ख़ुद पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके फ़िक्रों में छोटे छोटे जुमलों में एक अजीब व गरीब जुमला मिलता है। आपने फरमाया तुहफतुल मुमिन अल मौत, मौत मोमिन का तोहफा है। हदीयतुल मुमिन अल मौत, मौत मोमिन का हदिया है। हदिया कोई अच्छी चीज़ होती है या नागवार शय होती है? यहीं से सोचने के लिए दरवाजे खुलते हैं मौत की जमालियात क्या हो सकती। मैं तालिब इल्मों के लिए रिसर्च की राहें सिर्फ मुअय्यन करके जा रहा हूँ। हुजूर फरमा रहे मौत हदिया है, वो भी किसका? मोमिन का। अजब, हदिया भी किस शान का है, और फिर हदिये से मोहब्बत होती है, हदिया खुशगवार होता है, हदिया हमेशा नफ्स के लिए पसंदीदा होता है, हदिया दिया जाता है ताकि कोई खुश हो, नाखुश करने के लिए हदिया नहीं दिया जाता। तो हकीकत यह है अजीज़ान गिरामी, इस दुनिया के मसाइब से जब नफ्स पजमुर्दा हो जाता है तो नफ्स मोमिन को खुश करने के लिए परवरदिगार की तरफ से आने वाली मौत एक हदिया बन के आती। जब नफ्स इंसानी दुनिया से आजिज आ जाता है, दुनिया की कुलफतें, मुसीबतें, बीमारियां, नागवारियां, आलाम, जब इनसे नफ्स इंसानी थक जाता है, नफ्स मोमिन, तो हक सुबहानहु व तआला की तरफ से उसे एक ऐसा खुशगवार हदिया दिया जाता है कि वो खुशी खुशी इस पुराने लिबास को उतार के फेंक देता है। और इस तरह नई दुनिया में दाखिल होता है नए लिबास बदलने के लिए, जैसे कोई नहा धो कर बस अपने मूड को तब्दील कर रहा हो। नहा धो के लिबास तब्दील करने के लिए कहीं और जा रहे हैं। तोहफा है, हदिया है मौत। और कैसा दिलावेज है, कैसा दिलावेज है, कितना दिलावेज है जमालियात, कैसा दिलावेज है। हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या फरमा गए हैं,
आपने फरमाया जब किसी ने आपको आपके सामने मौत का तज़किरा किया तो कहा फर्जंदे अबू तालिब को मौत से डराते हो। फर्जंदे अबू तालिब तो मौत से ऐसा मानूस है जैसे शीरखार बच्चा माँ के सीने से मानूस होता है। खुदा की कसम, खुदा की कसम, क्या जुमला है। सारी दुनिया का अदब एक तरफ, सारी दुनिया की शायरी एक तरफ, सारी दुनिया का जमालियाती फलसफा एक तरफ, इस जुमले में जो जमालियाती कैफियत है, मौत की जमालियात है। मासूम बच्चा, शीरखार बच्चा, जिस तरह माँ के सीने से मानूस होता है, उसी तरीके से अबू तालिब का बेटा मौत से मानूस है। कैसा दिलावेज हदिया है, कैसा दिलावेज तोहफा है। और बस अब एक जुमले में आपकी तबीयतें मुनकलिब हो जाएंगी। अली इब्न अबी तालिब ने अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये जुमला जब फरमाया था तो आपका सिन बुलंद था, उम्र काफ़ी हो चुकी थी, इसलिए आपने जुमला तो कहा मगर इस जुमले के हकीकी मानी को वाज़ह नहीं कर सकते थे। ये जुमला अगर वाज़ह किया है तो अली इब्नुल हुसैन ने। अली ने क्या कहा था? अली इब्न अबी तालिब ने कहा था कि अली इब्न अबी तालिब, अबू तालिब का बेटा मौत से इस तरह मानूस है जैसे शीर खार बच्चा माँ के सीने से मानूस होता है। इस मानी को कौन समझा सकता था? इसे उस 6 महीने के बच्चे ने समझाया जो हुसैन के हाथों पर करबला में आया है और मक्तल में आया है, और जब उसे तीर से शोबा ने शहीद किया है तो बच्चा अपने बाप के गले में हार बन गए। और आप मुसलसल सुनते हैं खुतबा से और शुआरा से कि बच्चे के होठों पे मुस्कुराहट थी, किसी प्यासे बच्चे, भूखे बच्चे, शीरखार बच्चे के होठों पे मुस्कुराहट तो तभी आती है जब उसे माँ का सीना मिल जाए। अजरकुम अलल्लाह। और सुन सकते हैं आप? अब जमालियात मौत के इशारे करता चला जा रहा हूँ। जमालियात मौत, जमालियात का ताल्लुक ज़ौक से, ज़ौकियात से भी है, लज्जत से भी है, लज्जत ज़बान से भी है। किस तरीक़े से मौत से और मौत की जमालियात से मानूस हैं आले मोहम्मद के बच्चे, इसका एक जवाब हमें कासिम से भी मिलता है। शब आशूर जब इमाम हुसैन ऐलान फरमा रहे थे कि कल ये फौज सिर्फ़ मेरे खून की प्यासी है, अपने असहाब से फरमा रहे थे कि तुम मुझे छोड़कर जा सकते हो। असहाब ने, अंसार ने, आयज़ा ने, अक्रबा ने, बनी हाशिम के जवानों ने, सब ने वफादारी का अहद किया। और जनाब कासिम ने उस वक्त तड़प कर पूछा है, अम्मू जान ये बताइए कि क्या हम हक पर नहीं हैं? तो इमाम ने फरमाया कि अगर हम हक पे ना होंगे तो कौन होगा? और उसके बाद जनाब कासिम ने कहा फिर हमें मौत की क्या परवाह है? तो इमाम हुसैन ने पूछा बेटा मौत तुम्हें कैसी मालूम होती है? खुदा की कसम ये जुमला भी वो है दुनिया के अदब में इस जुमले की नज़ीर नहीं मिलती। कहते हैं या अम्मा अलमौत अहला मिन अल असल, अम्मू जान चचा जान मौत तो शहद से ज़्यादा शीरी है। यह जमालियात मौत, जमालियात मौत की जमालियात।
बयान बाकी, अभी सिर्फ रेफरेंसेस दे रहा हूँ। जैसे इमाम अमीरुल मोमिनीन का जुमला है, वैसा ही एक जुमला ख़ुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का है। जमालियात, और ये वाक़े करबला से भी पहले आपने इरशाद फरमाया है, जब मक्के से चले हैं करबला की तरफ, एक खुतबा इरशाद फरमाया है और उसमें फरमाते हैं, खुत अल-मौत अला वल्द आदम मखत अल-क़िलादत अला जीद अल-फतात। ज़रा देखिएगा कि क्या अक्कासी है। मौत को तो इस तरीक़े से बनी आदम के गले का हार बनाया गया है, जैसे किसी दोशीज़ा के गले का हार होता है। यह मौत का तसव्वुर, ये मौत का तसव्वुर है। ये किन हजरात के पास है कौन मौत का तसव्वुर, जो नफ्स की उस बुलंद तरीन मंजिल पर फायज़ हैं कि जहाँ ताल्लुक़ और तजर्रुद पर तसर्रुफ़ रखते हैं। जब चाहें ताल्लुक़ के आसार ज़ाहिर हों, जब चाहें तजर्रुद के आसार ज़ाहिर हों। लोग ख्वाब में बोलते हैं, लोग ख्वाब में देखते हैं, लोग ख्वाब में सुनते हैं। हुसैन का कटा हुआ सर, नो के नैजा पे बुलंद है, ये सर सुन भी रहा है, ये सर देख भी रहा है, ये सर गुफ्तगू भी कर रहा है। बस तीनों वाक़ियात की तरफ इशारा करके आगे बढ़ जाऊंगा और आज की मजलिस तमाम, इससे ज़्यादा गुफ्तगू की ताकत नहीं रही। कहते हैं कि जब कूफे के बाज़ार से नो के नैजा पे सर गुजारा जा रहा था, एक सहाबी कहता है कि मैं कुरान मजीद की तिलावत कर रहा था, कुरान मजीद में सूरह कहफ पढ़ रहा था, सूरह कहफ की ये आयत पढ़ी मैंने, अम हसिबता अन्ना असहाबल कहफ वर्रकीम कानू मिन आयातिना अजबा। क्या तूने ये समझ रखा है, अम हसिबता, क्या तूने ये समझ रखा है कि असहाब कहफ वर्रकीम हमारी निशानियों में से बड़ी अजीम निशानी थे। इसने तिलावत की, हज़रत के सर मुबारक ने सुना और फौरन जवाब दिया, का इन कत्ली व हमली अजब मिन असहाबिल कहफ वर्रकीम, मेरा कत्ल किया जाना, मेरे सर का नोके नैजा पे बुलंद किया जाना, मेरे अहले बैत का असीर किया जाना और बेकजावा नाकों पर बार किया जाना, ये असहाबे कहफ से ज़्यादा अजीब निशानी है, असहाबे कहफ से ज़्यादा अजीब निशानी। सुन भी रहे हैं, गुफ्तगू भी फरमा रहे हैं, और उसके बाद ये सर मुबारक एक मंजिल पर किसी शकी ने तनूर में रख दिया। सर इमाम पे क्या क्या कयामतें गुजरी, शकी ने इमाम का सर तनूर में रखा है, और ये शकी वो है कि इसकी जौजा मोमिना है। जब जौजा ने देखा कि सहने खाना में तनूर से नूर बुलंद है, बाहर आई, तनूर खोला, देखा एक सर है, उससे नूर साते है, ज़मीन से आसमान तक नूर साते है, और लबों को जुम्बिश है। क्या आयत पढ़ रहे थे हज़रत उस वक्त, कह रहे थे, वसयअलमुल्लज़ीन ज़लमू अय्यमुनक़लबिन यनक़लिबून, जिन्होंने जुल्म किया है अनकरीब उन्हें मालूम हो जाएगा कि उनका अंजाम क्या होने वाला है। मोमिना आई, शौहर को बेदार किया, बता तो सही ये सर किसका लेकर आया है, ये नूर, ये तिलावत, अल्लाह। अब शकी मजबूर हुआ कि ये कहे ये हुसैन इब्ने अली का सर है। उस मोमिना ने तफरीन की, लान की, का खुदा की कसम आज के बाद से मेरा सर तेरे सर के साथ एक तकिए पे जमा नहीं हो सकता, मेरा तेरा ताल्लुक ख़त्म हो गया। दुनिया के लोग जाते हैं और दुनिया की दौलत लेकर घर में आते हैं, तू हुसैन इब्ने अली का सर लेकर आया, तू रसूल अकरम के बेटे का सर लेके आया है, तू फातिमा के बेटे का सर लेकर आया है। ये मोमिना थी, ये मोमिना थी, आकर सहने खाना में बैठ गई, गिरिया करना शुरू किया। ईमान था ना, दो दिनों से मैं आँखों के सामने से
پردے اٹھنے کا تذکرہ کر رہا ہوں آج اس مومنہ کے آنکھوں سے بھی پردہ ہٹا اس نے دیکھا جس سر سے نور بلند تھا اب اس سر کے لیے کچھ اماریاں ہیں جو آسمان سے نازل ہوئی ہیں اس کے گھر میں اس کے صحن میں اماریاں نازل ہوئی ہیں بیبیاں ہیں جو اماریوں سے نکلی ہیں اور ایک بیبی ہے جو فریاد کرتی ہے اور کہتی ہے پروردگارا آخر میرے بیٹے کا کیا گناہ تھا اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ بیبی کا یہ فقرہ پروردگار سے شکوا نہیں آئے پروردگار سے گلہ نہیں ہے راویہ نے یہ تعبیر نقل کی ہے یہ اعلان ہے کہ آخر میرے بیٹے نے امت کا کوئی گناہ تو نہیں کیا تھا امت نے اس کے ساتھ ایسا کیوں سلوک کیا اس بیوی نے اپنی آنکھوں سے یہ مناظر دیکھے وہ غیبی مناظر جو عموماً آنکھوں سے نظر نہیں آتے یہی سر مبارک ہے جو پھر تنور سے نکالا گیا پھر نو کے نیزہ پہ چڑھایا گیا اب یہ سر شام کے بازاروں سے گزرا ہے اور قصر باغی شام کے پاس ہے بیبیاں پشت ناقہ پر ہیں بیبیاں اسیر ہیں برہنہ سر ہیں بیبیوں کی ایک ہی التجا ہے اپنے بیٹے سید سجاد سے کہتی ہیں بھتیجے سید سجاد سے کہتی ہیں بیٹا ذرا ان اشقیا سے یہ التماس کر لو یہ درخواست کر لو اب تک تو ہم آ گئے مگر اس دربار میں اس سجے ہوئے دربار میں مسلم بھی ہوں گے غیر مسلم بھی ہوں گے اب تو ہمیں چادریں دے دیں تاکہ ہم سر چھپا لیں اس کے بعد دربار میں جائیں جناب سید سجاد نے درخواستیں کی درخواستیں قبول نہیں ہوئیں تفصیلات ہیں انہیں عرض کرنے کی اب طاقت نہیں رہی ایک منزل وہ آئی جب جناب زینب کو جلال آیا ہے اور جناب زینب نے کہا ہے بہن ام کلثوم رباب لیلہ سکینہ فضہ اب میں بدعا کے لیے ہاتھ اٹھاتی ہوں تم آمین کہو جناب امام حسین کا سر یہ منظر دیکھ رہا ہے اور اس کے بعد اس دیکھنے کے نتیجے میں رد عمل کا اظہار بھی ہو رہا ہے جناب امام زین العابدین بھی دیکھ رہے ہیں مصلحت امامت کی کچھ اور ہے جب جناب زینب نے بدعا کا ارادہ کیا ایک مرتبہ جناب امام زین العابدین آگے بڑھے کہا پھوپھی اماں حفظ مراتب کا مجھے خیال ہے میں کچھ نہیں کہنا چاہتا بس یہ کہنا چاہتا ہوں بابا کے سر انور کی طرف تو دیکھے زینب نے بھائی کے سر کو دیکھا دیکھا آنکھوں سے آنسو جاری ہیں زینب بھائی کے آنسوؤں کی زبان سمجھتی ہے زینب نے کہا بھیا اگر تیری مرضی یہ ہے بہن بے رضا دربار میں چلی جائے تو اس امتحان کے لیے بھی تیار لله وإنا إليه راجعون رضا بقضائه وتسليما لأمره پروردگار ہماری ان مجلسوں کو قبول فرما پروردگار اس عبادت عزا کو قبول فرما پروردگار تہذیب آل ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے پروردگار مسلمانوں کے دلوں کو امانت دار غم حسین بنا دے پروردگار اس دنیا میں بے چینیاں ہیں کرب ہیں آلام ہیں جنگ و جدل کا ماحول ہے پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے معبود جہاں جہاں مجالس عزا برپا ہو رہی ہیں پروردگار ان مقامات کو اور ان عزاداروں کو اپنی خاص حفظ و امان میں رکھ
बानी आज़ा जनाब सैयद बदर हैदर साहब को सेहत कामिला अता फरमा, उनकी उम्र को दराज फरमा, उनके बच्चों को उनके ज़ेरे साया आतिफत कामयाब ज़िंदगी अता फरमा। परवरदगार इस घराने में और तमाम अज़ादारों के घरानों में अपनी बरकतें नाजिल फरमा, इन अज़ादारों की ज़िंदगियों को अपनी रौनक व बरकत से मामूर फरमा।